आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल के दर्शकों का स्वागत है। आप देख रहे हैं न्यूज एक्सप्रेस की विश्वसनीय खबरें यूट्यूब के माध्यम से आपके मोबाइल पर। बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की ओर। सबसे पहले हेडलाइन। अजमेर फायसागर रोड स्थित विवेक विहार कॉलोनी क्षेत्रवासियों ने पानी की समस्या को लेकर मटका फोड़ जमकर प्रदर्शन किया। गर्मी का मौसम शुरू होते ही पानी की समस्या विकराल रूप धारण कर लेती है। आमजन को पानी के लिए त्राहिमाम करना पड़ता है। फायसागर रोड स्थित विनायक विहार कॉलोनी के क्षेत्रवासियों के सब्र का बांध टूट गया और एक जलदाय विभाग और अजमेर जिला प्रशासन के खिलाफ मटका फोड़ प्रदर्शन करते हुए जोरदार नारेबाजी की। जलदाय विभाग, जलदाय विभाग, पानी की समस्या दूर करो, पानी की समस्या दूर करो, पानी मांगे पूरी करो। जलदाय विभाग, जलदाय विभाग, हमारी मांगे पूरी करो। जलदाय विभाग, जलदाय विभाग, हमारी मांगे पूरी करो। हमारी मांगे पूरी करो। जलदाय विभाग, जलदाय विभाग, जलदाय विभाग, हमारी मांगे पूरी करो। हमारी मांगे पानी की समस्या, पानी की समस्या, जलदाय विभाग, जलदाय विभाग, मुर्दाबाद मुर्दाबाद, मुर्दाबाद मुर्दाबाद, मुर्दाबाद। हम सभी क्षेत्रवासी विनायक विहार बीके कॉल नगर सब जने एकत्रित हुए हैं और जलदाय विभाग के खिलाफ मटका फोड़ के भारी विरोध प्रदर्शन करा है। और हमारी समस्या ऐसी है, हम जब से ये कॉलोनी आवंटित हुई है 2 इंच की पाइपलाइन है यहाँ पे और 4 इंच की आज तक डाली नहीं है। हमने जेईएन को जाके वहाँ पे शिकायत दी, उनको मौके पे जब नल आता है हमने बुलाने की कोशिश की, पर आज तक वो गोलमोल जवाब दे रहे हैं। श्रीमान सुरेश जी के नेतृत्व में हमने कलेक्टर साहब से भी मिले, इसके लिए भी हमने उनको एप्लीकेशन दी, पर आज तक उस पर भी कोई कार्रवाई नहीं हुई है। और यहाँ पे ना पानी की समस्या ऐसी है, 72 घंटे के अंदर पानी की सप्लाई होती है और जो होती है वो भी है ना 45 मिनट का नाम लेके आधा घंटा होती है, कोई प्रेशर आता नहीं है। बीसलपुर बांध का पानी सबसे पहले अजमेर क्षेत्र के लिए, अजमेर संभाग के लिए दिया गया था, उसको जयपुर कन्वर्ट कर दिया, पर अजमेर के लोगों को प्यासा रखा जा रहा है। आज तक है ना कोई ऐसी कोई समस्या हमारी हुई नहीं है। आज हम सभी क्षेत्रवासी इकट्ठे होकर मटका फोड़ के भारी प्रदर्शन करा है। धन्यवाद। 24 घंटे में दिया जाए सप्लाई, 24 घंटे के अंदर सप्लाई दी जाए हमारे को और 4 इंच की पानी की पाइपलाइन डालने की व्यवस्था जल्द से जल्द हमारा समस्याओं का समाधान किया जाए। मेरा नाम बकुल कुमार, बीके कॉल नगर 128 विनायक विहार। धन्यवाद। माहेश्वरी समाज द्वारा महेश नवमी के उपलक्ष्य में कई कार्यक्रम आयोजित किए गए। माहेश्वरी समाज का वंश उत्पत्ति दिवस प्रत्येक वर्ष ज्येष्ठ माह की नवमी को मनाया जाता है। इस बार महेश नवमी के उपलक्ष्य में माहेश्वरी समाज द्वारा 5 दिवसीय कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। आज इस कार्यक्रम का आयोजन किया गया है, जिसमें सांस्कृतिक कलाओं की रंग बिरंगी छटा के साथ हमारी लोक कलाओं को जीवित करने का भी एक प्रयास किया गया है। बताइए। जय महेश। माहेश्वरी समाज का वंशोत्पत्ति दिवस ज्येष्ठ मास की नवमी को मनाया जाता है। उसके अंतर्गत 5 दिन तक हमारे कार्यक्रम चलते हैं। उसमें आज सुबह बच्चों के खेलकूद प्रतियोगिता का आयोजन किया गया और शाम को महिलाओं के लिए आयोजन किया गया। उसके अंतर्गत कॉम्पिटिशन्स रखे गए थे। फायरलेस कुकिंग कंपटीशन था और मंडेला आर्ट कंपटीशन था, नृत्य प्रतियोगिता थी, साथ ही उसमें माता की चौकी सजाओ और कलश डेकोरेशन के कॉम्पिटिशन्स किए गए। आज के हमारे मुख्य अतिथि निर्मला जी माहेश्वरी थे और मनीषा जी मुंदड़ा तथा गीता जी मंत्री आज के हमारे मुख्य अतिथि हैं और कार्यक्रम सफल होने के लिए आप सभी को हार्दिक बधाई। जय महेश। आपका नाम? मंजू मुर्किया और समाज संस्था भी इस प्रोग्राम की मैं संयोजक हूँ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मुहिम खेलो इंडिया के तहत अजमेर से खो-खो की टीम हुई रवाना। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की मुहिम खेलो इंडिया के तहत कई प्रतियोगिताओं का
शुरुआत की गई प्रतियोगिताओं का पहला संस्करण जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम नई दिल्ली में खेला गया, दूसरा संस्करण पूना में, तीसरा संस्करण गोवा घाटी में असम में और चौथा संस्करण हरियाणा में आयोजित किया जा रहा है। इंडिया में आप लोग जा रहे हैं, सर कितने जने जा रहे हैं यहाँ पर, कितने दिन का टूर रहेगा आप लोगों को? ये जो खेलो इंडिया 4th संस्करण हमारा हरियाणा में जो आयोजित होने वाला है, जो प्रारंभ हो चुका है, और उसके अंदर हम लोग राजस्थान से ओम प्रकाश जी राठौड़, सत्यनारायण जी चौधरी, अशोक कुमार जी और मैं स्वयं, और साथ में ही हमारे जो राजस्थान राज्य क्रीड़ा परिषद के कोच है कृपा शंकर शर्मा जी, साथ ही हमारे साथ कमला देवी जो लेडी मैनेजर हैं वो जा रही है, और हमारी टीम जा रही है गर्ल्स की, जिन्होंने खेलो इंडिया के लिए क्वालिफाई किया था। भारतवर्ष में 5वीं पोजीशन होने के कारण हमारे को उसमें एंट्री मिली थी, और हमारा जो कैंप चल रहा है वो जयपुर में चल रहा है, सवाई मानसिंह स्टेडियम में, और आज शाम को टीम वहाँ से प्रस्थान करेगी और आज ही शाम को हम लोग भी यहाँ से प्रस्थान करेंगे। तो हमें उम्मीद है कि राजस्थान अपना बेहतर परफॉर्मेंस देगी वहाँ पे, और हम लोग जो टेक्निकल के लोग हैं ये, तो हमारा जो ड्यूटीज़ है, हमारा जो काम है, हम लोग वहाँ वो काम करेंगे। सर ये आप लोग जा रहे हैं सर, इसका अंदर कि आज क्या क्या रहेगा सर? ये देखिए, हमारे प्रधानमंत्री मोदी जी की मुहिम है खेलो इंडिया, जैसा कि नाम है कि पूरा भारतवर्ष खेले। ये मुहिम लेके उन्होंने इस टूर्नामेंट की शुरुआत करी थी, और ये 4था संस्करण है। पहला संस्करण जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम नई दिल्ली में हुआ था, दूसरा संस्करण हमारा पूना में हुआ था, और तीसरा संस्करण जो गुवाहाटी आसाम में हुआ था, उसमें मैं स्वयं कंपटीशन डायरेक्टर भी था, और चौथा संस्करण हमारा यहाँ हो रहा है अभी, और रिसेंटली 5वां जो संस्करण है हमारा वो इंदौर में आयोजित होने जा रहा है। तो ये खेलो इंडिया की एक मुहिम है जिसमें कि ज़्यादा से ज़्यादा खिलाड़ियों को खिलाकर उनको टैलेंट सर्च किया जाए और बच्चों को तराशा जाए, और फिर उनको शाही की तरफ से एकेडमियों में, कोचिंग कैंपों में भेजा जाए, ताकि वो भारत के लिए आने वाले समय में अच्छा परफॉर्मेंस दे सके। सर आपका नाम? डॉक्टर असगर अली, चेयरमैन रेफरी बोर्ड, भारतीय खो-खो महासंघ। राजस्थान माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की सीनियर सेकेंडरी कला और वरिष्ठ उपाध्याय वर्ष की परीक्षा परिणाम हुआ जारी। माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की वर्ष 2022 की सीनियर सेकेंडरी कला और वरिष्ठ उपाध्याय वर्ग के परीक्षा का परिणाम सोमवार को दोपहर माध्यमिक शिक्षा बोर्ड कार्यालय में घोषित किया गया। और वरिष्ठ उपाध्याय का परिणाम आज घोषित किया जा रहा है। उच्च माध्यमिक कला वर्ग में 6,52,444 परीक्षार्थी पंजीकृत थे। इनमें से 6,40,239 परीक्षार्थी प्रविष्ट हुए तथा 6,16,745 परीक्षार्थी उत्तीर्ण हुए। परिणाम का उत्तीर्णता प्रतिशत 96.33 रहा। इसमें से 3,02,729 छात्र तथा 3,14,016 छात्राएं उत्तीर्ण हुई। छात्रों का उत्तीर्णता प्रतिशत 95.44, आई रिपीट, छात्रों का उत्तीर्णता प्रतिशत 95.44 तथा छात्राओं का उत्तीर्णता प्रतिशत, आई अगेन रिपीट, 97.21% रहा। रेगुलर जो परीक्षार्थी थे वो 6,37,321 थे और प्राइवेट 2,918 थे। इनमें से रेगुलर का पासिंग परसेंटेज 96.59 रहा और प्राइवेट का सिर्फ 40.27% रहा। इसी प्रकार वरिष्ठ उपाध्याय में कुल 4,058 परीक्षार्थी पंजीकृत थे, जिनमें से 3,994 परीक्षार्थी प्रविष्ट हुए तथा 3,794 परीक्षार्थी उत्तीर्ण हुए। वरिष्ठ उपाध्याय का उत्तीर्णता प्रतिशत 94.99% रहा। इसमें से 1,804 छात्र तथा 1,990 छात्राएं उत्तीर्ण हुए। छात्रों का उत्तीर्णता प्रतिशत 93.37 तथा छात्राओं का उत्तीर्णता प्रतिशत 96.51% रहा। नियमित परीक्षार्थी 3,984 तथा स्वयंपाठी परीक्षार्थी 10 प्रविष्ट हुए। इनका उत्तीर्णता प्रतिशत रेगुलर का 95.08 और प्राइवेट का 60% रहा।
यहाँ मैं आपको और बताना चाहूँगा कि पिछली बार के रिजल्ट की तुलना यदि की जाए तो पुराना 2019 जब नियमित परीक्षा हुई थी तब परीक्षा परिणाम आर्ट्स का 88% रहा था, 2020 में 90.70 रहा था। पिछली बार 2021 में जबकि कोरोना काल था, परीक्षाओं का परिणाम विशेष प्रकार से निकाला गया था, तब 99 रहा था। इस बार प्रतिशत जो रहा है वो नियमित परीक्षाएं जो 2019 और 20 की हुई थी उनकी तुलना में काफ़ी अच्छा रहा है। आप सभी लोगों ने इस अवसर पर आकर इस कार्यक्रम की शोभा बढ़ाई और ये द्वितीय परिणाम हमारा रहा है। आगे वाले परिणाम भी शीघ्र ही घोषित करने का बोर्ड पूरा परिवार प्रयास करेगा। बोर्ड परिवार को, आप सभी को मेरी तरफ से, बोर्ड परिवार की तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद। दोबारा ले लीजिएगा यार, बात नहीं जिले में चोरी की वारदातें लगातार सामने आ रही है। सावर थाना क्षेत्र के ग्राम बिंदनी में बीती रात लाखों रुपए के सोने चांदी के जेवरात और नकदी लेकर चोर हुए फरार। अजमेर जिले के सावर थाना क्षेत्र के ग्राम बिसुंदनी में बीती रात को अज्ञात चोरों ने मकान में घुसकर सोने चांदी के जेवरात सहित नकदी चोरी कर फरार हो गए। पीड़ित परिवार ने चोरी की घटना की रिपोर्ट सावर पुलिस थाने में दर्ज करवाई। पीड़ित रामस्वरूप माड़ी ने बताया कि बीती रात को परिवार के लोग मकान की छत पर सो रहे थे। देर रात मौका देखकर अज्ञात चोर मकान के अंदर घुसे और कमरे में रखे बक्से में रखे सोने चांदी के जेवरात सहित करीब 15,000 रुपए की नकदी चुराकर मौके से भाग छूटे। रात को हम छत पर सो रहे थे। रात को करीब 12 बजे बाद मतलब लगभग 1 बजे के लगभग अज्ञात चोर आए और नीचे मतलब घुस के कमरों के ताले तोड़कर 15,000 करीब नगद, 1 किलो चांदी के कड़े, आधा किलो मतलब चांदी की कणक थी और पाव भर पायजेब और 1.25 तोला सोना करीब था, उसको लेके चले गए। और सुबह हमारे को 5 बजे जाग होने पर इसका पता चला, गेट का बाहर से गेट का मतलब खोल के बाहर निकल गए वो। घटना की रिपोर्ट सावर थाने में दी क्या आपने? घटना की रिपोर्ट हमने सुबह थाने में दर्ज करवा दी है। इसकी रिपोर्ट देने के लिए आए हैं सभी। हार्डकोर अपराधी को कड़ी सुरक्षा में जेएलएन अस्पताल में उपचार के लिए लेकर आए। सुरक्षा के बीच हाई सिक्योरिटी जेल से इलाज के लिए 2 हार्डकोर को लाया गया। दीपक माथुर और अनूप को लाया गया जेएलएन अस्पताल में उपचार के लिए। नियमित खबरों से बने रहने के लिए देखते रहिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस। आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल को भी लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें। नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा, तब तक के लिए इजाजत। मिलते हैं कल नए बुलेटिन के साथ।